कहते हैं कि चोर को खांसी और संत को दासी संकट में डाल देती है। प्यार देने से बेटा बिगड़े और भेद देने से नारी बिगड़े, लोभ देने से नौकर बिगड़े और धोखा देने से यारी बिगड़े। गुण मिले तो गुरु बनाओ, चित मिले तो चेला बनाओ, मन मिले तो मित्र बनाओ, वरना प्यारे रहो अकेले।